तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। मैं अपनी यूट्यूब चैनल को बढ़िया बनाने के लिए मैंने माइक मैसेज किया है, और आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की वजह से तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आए, और कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट कर दें, और चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू, धन्यवाद। तो हेलो दोस्तों, मैं इस माइक को ओपन करने वाला हूँ, और वीडियो में बने रहे, वीडियो को पूरा देखें। पता नहीं कैसी पैकेजिंग है, और मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ कि इसमें इसको मैं खोलूंगा। पता नहीं माइक कैसा आया है, तो वो तो देखने के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों, आप भी एक्साइटेड हो कि माइक कैसा है? तो दोस्तों, इसके अंदर ये ऐसा माइक निकला है, और अभी इसको भी अनबॉक्स करेंगे। खोलने में बहुत दिक्कत हो रही है दोस्तों, फिर भी हम आपको बताएंगे। ये कुछ इस प्रकार का माइक निकला, आप देख सकते हो। इसके अंदर कनेक्ट कनेक्टर है, और दो माइक है। आप देख सकते हो, दो माइक है, कनेक्टर है, और इसके अंदर चार्जर भी आया है इसके साथ में। देख सकते हो, ये चार्जर है। पर वो है कि जैसा पेमेंट है वैसी चीज भेजता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें। एक प्यारा सा कमेंट करें। बाय बाय। थैंक यू, धन्यवाद।